गैस हमारे पास है आज प्लेटिना ES 110 सीसी नई बाइक है। इसके पैड ख़त्म हो चुके हैं डिस्क के आगे के। चलिए कैसे बदलते हैं। सबसे पहले ये दो नट निकाल लेने हैं यहाँ से, कैलीपर बाहर आ जाएगा। निकालना चाहो तो ये सेफ्टी कवर भी यहाँ से निकल आएगा। 10 नंबर बोल्ट है यहाँ पे। हम यूज करने वाले हैं बजाज के पैड जेन्युइन। देखिए पैड बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, ये वाला ज़्यादा ख़त्म हो गया। इसमें थोड़ा सा है, पर चलिए चेंज करते हैं। यहाँ से एल की बोल्ट निकालते हैं 5 नंबर। ये बोल्ट खोलते ही आसानी से पैड बाहर आ जाएंगे। देखिएगा इसकी हालत है, इनकी पैडों की बिल्कुल ख़त्म हो गए हैं। बस प्लेट रगड़ने लगती है और प्लेट ख़राब हो जाती है इसकी। ये निकाल लेना, इसमें डस्ट वगैरह है, साफ़ कर लेना है रेगमाल से। और ये पिस्टन दोनों बैठा लें अंदर, संसी वगैरह किसी से बिठा सकते हैं। ये साफ़ करके अंदर दबाने हैं, तभी नए पैड फिट होंगे। ऐसे पिस्टन ये बिठा लेने हैं दोनों। ऐसे पिस्टन दोनों बैठ चुकी हैं। ये देखिए पानी जाने से हो जाता है, ये डस्ट ग्रीस है, ये ख़त्म हो गई है। इसे साफ़ करके नया ल्यूब लगा के फिट करते हैं। ये ज़रूर साफ़ करें, नहीं तो पहिया जाम होता रहेगा। ये प्लेट जाम होती रहेगी तो पहिया जाम होता रहेगा। एक चीज़ और बता दूं जानकारी के लिए, इसमें मैं बजाज पल्सर के पैड यूज कर रहा हूँ। सेम लगेंगे, सेम ही होते हैं प्लेटिना और बजाज पल्सर 150। अब इसमें नट लगेगा यहाँ से। पैड लग के रेडी हो चुके हैं, बस इसमें फिट करते हैं, दिखाते हैं आपको। आसानी से चला जाएगा। बोल्ट लगाओ। देखिए पहिया बिल्कुल फ्री है। थोड़ी सी ये चलानी पड़ती है जिससे प्रेशर आ जाए। गुल्ली अंदर दबाई थी जो पिस्टन, इसलिए एकदम बढ़िया काम कर रही है।